अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। सेहत रेमेडीज़ बाय बाजी परवीन। नज़ला ज़ुकाम बलगम के मसले से परेशान हैं, आपने तमाम डॉक्टरी दवाइयों का इस्तेमाल कर लिया है तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। मेरे कहने पर सिर्फ आपने 5 चीज़ें ट्राई करनी है। आप मुकम्मल तौर पर डॉक्टरी दवाई बंद कर दें। ये अंग्रेज़ी दवाई आपको ठीक करने की बजाय और बीमार कर देंगी, क्योंकि इसके इस्तेमाल से नींद बहुत ज़्यादा आती है। दूसरा, हमारा जिस्म कांपने लग जाता है। आपने ये दवाई इस्तेमाल करनी है जो आपके सामने मौजूद है, जिसमें आपने दालचीनी का इस्तेमाल करना है, काली मिर्च का इस्तेमाल करेंगे, लौंग का इस्तेमाल करेंगे और आपने ये जो छोटी इलायची के दाने हैं ये आपने इस्तेमाल करने हैं। उसके बाद आपने लेना है गुड़, क्योंकि गुड़ भी हमारे घर के अंदर मौजूद होता है और ये हम इस्तेमाल करते हैं सर्दी गर्मी। अब आपने इस रेमेडी में गुड़ का भी इस्तेमाल करना है। अब आपने इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना है, इसको बनाने के लिए आपने कितनी क्वांटिटी में चीज़ों का इस्तेमाल करना है। अब आपने क्या करना है कि 1 गिलास आप पानी ले लें। उसके बाद आपने इन सारी चीज़ों को डालना है। वो कैसे कि दालचीनी जो है आपने 1 से 2 इंच का टुकड़ा जो है वो आपने पाउडर कर लेना है, यानी कि कूट लेना है। और इसके बाद आपने छोटे इलायची के दाने भी 2 से 3 अदद ले लेने हैं और इसके बाद लौंग भी 2 से 3 अदद और काली मिर्च जो है आपने 10 अदद लेनी है। इन सब कुछ चीज़ों को आप कूट लें। कूटने के बाद 1 चम्मच भरकर आधे गिलास पानी में डालकर इसको पकाएं। जब आधा रह जाए छान कर इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दें और इसको पी लो रोज़ाना। इस दवाई को दिन में 2 बार आप इस्तेमाल करें। इसको 2-3 हफ्ते आपने इस्तेमाल करना है। आपको कभी भी ये दोबारा इस बीमारी का हमला नहीं होगा। ये नेचुरल दवा है, इसमें कोई केमिकल दवा नहीं है। ये दवाई नहीं, ये नेचुरल रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली अज्जा हैं। इन चीज़ों को आप लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं पिछले कई सालों से खुद भी और अपने बच्चों को भी इस्तेमाल करवा रही हूँ। मैंने सोचा क्यों ना आपको भी बताया जाए, ताकि आप भी फ़ायदा हासिल कर सकें। इस नेचुरल चीज़ों के इस्तेमाल करने से मैं और मेरे बच्चे कभी सर्दी गर्मी में बीमार नहीं हुए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि हर आने वाली रेमेडी आपको इसी तरह मिलती रहे और घर बैठे फ़ायदा हासिल करते रहें। बहुत शुक्रिया जी, मेरे साथ रहे आप और मेरी वीडियो को देखा सुना। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।